एक चोर चोरी करने के लिए एक घर में आया। उसने देखा तिजोरी पर लिखा था, कृपया तिजोरी ना तोड़ें। तिजोरी खोलने के लिए 1 2 3 दबाकर लाल बटन दबाएं। चोर ने बिल्कुल वैसा ही किया। 1 2 3 दबाकर लाल बटन दबा दिया और लाल बटन दबाते ही सायरन बजा और एकदम से कमरे में मकान मालकिन और पुलिस आ गई। और फिर चोर बोला, मुझे पकड़ ही लो साहब, मेरा तो इंसानियत से विश्वास ही उठ गया है। तो दोस्तों, आप भी चोरी से बचने के लिए ऐसे ही कुछ नुस्खे आजमा सकते हैं।